बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में 40 रु 60 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन एसह प्रबल वर्षा नहीं संभावना 13 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। काली पुणी एक पश्चिम झड़ राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग। घर बाहर मना जाना संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान भिडियोटी को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज पश्चिम झड़ प्रभाव में आज और आसंता काली राज्यर किछि जिले में बिजुली घड़घड़ी सह झड़ पवन संभव रही है। तेज भूमध्य सागरीय जलवायु परिवर्तन प्रभाव में आज और आसंता काली राज्यर केतक जिले में बिजुली घड़घड़ी सह झड़ बात्या होबार संभव रही है। तेज यार प्रभाव में घंटा प्रति 40 रु 60 किलोमीटर बेगरे बहीपे पवन एने आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी कर तेज आसंता 24 घंटा मध्य बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति मयूरभंज और केन्दुझर जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा आशंका रही है। दृष्टि रखी पानीपाग विभाग पक्षर यह जिलागुड़िक येलो अलर्ट जारी कर संपृक्त जिलार जिलापाल माने सतर्क रहिबाकू कहुई। सेपटे आसंता 29 तारिख राति एक सद्यतम पश्चिमा झड़ देशर उत्तर पश्चिम भाग को प्रभावित करिबो। तेबे 29 मार्च संभाव्य पश्चिमा झड़ प्रभाव में चेतावनी जारी कर यार प्रभाव में 31 मार्च टू बिजुली घड़घड़ी एवं प्रबल वर्षा होबार संभव रही है। तेबे वर्तमान पश्चिमा झड़ प्रभाव में जारी होइतवा चेतावनी अनुसार 27 मार्च रे बिजुली घड़घड़ी सह झड़ पवन घंटा प्रति 40 रु 60 किलोमीटर बेगरे बहिब पवन एसह आसंता काली बिजुली घड़घड़ी सह झड़ पवन जहाँकि घंटा प्रति 40 रु 60 किलोमीटर बेगरे बहीपे पवन। सेपटे वज्रपात कुआपथर वर्षा नहीं सतर्क सूचना सावधान सतर्क सूचना जारी कला पानीपाग विभाग।